नमस्ते दोस्तों, बीना के रसोई में आप सबों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं फिर से एक नई रेसिपी आप सबों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। आज की रेसिपी है समर स्पेशल ड्रिंक। आज मैं लस्सी की रेसिपी आप सबों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए बिना कोई देरी किए लस्सी में लगने वाली सारी सामग्री एक एक करके देख लेते हैं। लस्सी बनाने से पहले लस्सी में लगने वाली सारी सामग्री एक एक करके देख लेते हैं। एक बड़ी कटोरी दही, 4 टेबल स्पून चीनी और 4 से 5 आइस क्यूब। लस्सी में लगने वाली कुछ और सामग्री: कटे हुए बादाम, कटे हुए पिस्ता और थोड़ा किशमिश और 2 पिंच इलायची पाउडर और 1 टेबलस्पून रोज वाटर। अब हम सबसे पहले लेंगे मिक्सर जार। मिक्सर जार में हम डालेंगे दही, चीनी, इलायची पाउडर, रोज वाटर और ये हम आइस क्यूब डाल देते हैं। अब हम इसे ढक्कन बंद कर देते हैं। एक बार मिक्स कर लेते हैं थोड़ा मिक्सर जार में। अब हो गया है। अब हम इसे खोल के देख लेते हैं। देखिए बनके तैयार है। अब हम सर्व करके दिखाएंगे। देखिए लस्सी बनके तैयार है और मिक्सर जार से निकाल के हम जग में ट्रांसफ़र कर लिए हैं। अब हम ग्लास में सर्व करके आपको दिखाते हैं। अब हम गार्निशिंग करते हैं। कटे हुए बादाम से गार्निशिंग कर रहे हैं और अब हम पिस्ता डाल रहे हैं। अब हम किशमिश डाल के अच्छे से देखिए लस्सी बनके तैयार है। और इस गर्मी में मेरी बनाई हुई लस्सी का रेसिपी एक बार अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी बनाई हुई लस्सी की रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें और शेयर करें, और जो नए लोग हैं वो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरी बनाई हुई लस्सी की रेसिपी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगली कौन सी रेसिपी देखना पसंद करते हैं ये भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो में कुछ नई रेसिपी लेके आऊँगी। तब तक के लिए धन्यवाद।